ओके यार बंदे मेरे सामने हैं। भाई कहाँ से हो? यार मैं हूँ मुंबई से। शॉटगन ही भाई अभी तक कुछ नहीं मिला है। ये नहीं आ रही आवाज तेज भेजा, नहीं आ रही आवाज। पड़ी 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 फीलिंग बिल्कुल नहीं है भाई। बंदे आसपास नहीं है। डायनामो कौन है भाई? ये डायनामो भी देखे हैं वाह भाई, क्या मतलब रखते लोग। Super chat received. एक हीलिंग ड्रॉप करना ब्रो। भाई हील उधर ड्रॉप की है वहां पे। अच्छा कौन ठीक। ने अबे बे, उस बे, बे, पे बे। अरे रे भाई मार दिया सही टाइम पे तूने, बच गए। अबे बे एक सेकंड रुक जा। मैं अंदर अंदर जाता हूँ। कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, अरे रुक जा रुक आजा भाई जा। इधर आजा, अंदर आजा, कवर ले लेते हैं। तब तो मैं रीस्टार्ट करने गया था। ओके भाई ले भाई तेरे पास के बंदे को मार दिया है। थैंक्स भाई। यार ऐसी जगह लेके जाओ जहाँ सेफ है भाई, तुम तो जिताओगे ही नहीं यार मेरे को। नहीं भाई, हाँ हाँ मेरे पास है, मेरे पास आजा ले ले। अरे भाई 300 नहीं करता। अबे इनकी हेल्थ चढ़ानी है भाई। स्नाइपर ठीक है फिर। चलो हेल्थ भी चढ़ गई है, मैं गाड़ी लेके आता हूँ। गाड़ी मिल गई है लेके मुझे, आओ वो। थोड़ी दूर है। भाई बंदे हैं सामने। मेरे करीब बंदे हैं भाई, हर तरफ से घेर लिया हमको। बंदा दिखा, बंदा दिखा, बॉट है शायद। यहाँ पे स्नाइपर सब पड़ा है। स्नाइपर स्नाइपर है किसी के पास? यहाँ पे स्नाइपर सब पड़ा है। हाँ नहीं भाई, ये स्नाइपर स्नाइपर उसके पास है, मिनी है। ओके। ड्रोन पे कोई नहीं दिख रहा। शॉट गया, स्कोप नहीं हुआ उस पे। नाइस। स्नाइपर M416 पड़ी है यहाँ पे, किसी को चाहिए? दे दे यार दे दे। हाँ मैं आजा भाई आजा, ले ले इधर भाई। आजा मैं। यार पूरी हैमो तो उठा ली है तुम लोगों ने यार, क्या कर I रहे got हो। supplies. भाई मेरे से लेना है, मोहम्मद मेरे से ले ले। क्या पता यहाँ से बॉट नॉर्थ ईस्ट की तरफ से आए थे शॉट्स। ये रहा मिक्सर सारे। इधर ही है, बंदा दिख रहा है मुझे। कोई नहीं लेना है फिर। फॉर्म है तो सही, मार के ले तो उसको। मार देंगे। AR की है ना अपने अपने पास। Super chat अरे received. पहले से ही बता दो। यार पहले ही चले जाते थे पता है। हाँ अरे बंदा ब्रिज कैंप कर रहा है, बंदा ब्रिज कैंप कर रहा है। हाँ, ये क्या है, क्या है, क्या है? भाई Super chat. अपन मारेंगे, बस गाड़ी रुक गई। अबे अकेला बंदा भाई ब्रिज कैंप कर रहा है यार। भाई रैप देगा अरे कोई? ठीक है वो भाई, पीछे भाई से और भाई आ रहे हैं। स्नाइपिंग हो रही है, स्नाइपिंग हो रही है। रैप दे दो कोई, स्मोक कर इधर से दो। मारा। स्मोक करो भाई, स्मोक करो। इधर आजा, पीछे नंबर 2, पीछे आजा। भाई पड़ जाएगा मुझे पीछे ठीक है। नंबर 1 किधर गया भाई? देख कैसे आ पकड़ रहा पकड़ है? पकड़ पकड़। यार मेरे को लग रहा है ना ये बंदा ऊपर बैठा हुआ है भाई जगह। भाई रैप दे दे पहले, मैं गया। आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं तुम्हारे से बहुत नंबर दूर बस आ रहा हूँ भाई, मैं तुमसे बहुत दूर है भाई यार। पहले इधर आ जा। आ रहा हूँ भाई, नंबर 1 तेरे पास आ रहा हूँ मैं बच जाऊंगा। अच्छा वो उधर है, तो आई रहा हूँ, ठीक पानी है। पानी मत जाना, पानी मत जाना, पानी मत जाइए। पानी में नहीं जा रहा हूँ।
पीछे के पीछे आता हूँ मैं, बहुत जाऊँगा। मेरी बॉडी से कितने नहीं नहीं आ पाऊंगा भाई, यहीं देना पड़ेगा। आ गया वो बंदा। ये मार दिया, बढ़िया। आ गया। अच्छा लिया भाई। हीलिंग देखते हैं, उसके पास हीलिंग नहीं है मेरे पास, पहले मैं हीलिंग कर लेता हूँ। पीछे गाड़ी पीछे गाड़ी पीछे गाड़ी पीछे गाड़ी है। फायरिंग हो रही, गाड़ी आई। हेलो, तेरी बीवी मेरे कब्जे में है। सबूत के तौर पे एक उंगली भेज रहा हूँ। सबूत पक्का नहीं है, मुंडी भेज मुंडी। अबे साले कुत्ते यार, तू रुक, मैं आती घर पे। सैंडविच बन जाएगा भाई अपना, हर तरफ से फायरिंग हो रही। एक एक बंदे आके आज का तो भाई दिन ही नहीं बन रहा। यार ये स्ट्रीम स्नाइपर्स है पता है। चलो भाई पहले हीलिंग कर लेता हूँ, तो फिर एक और बुलेट फिर ना क्या पता आपकी आवाज़ पहचानी लग रही है। क्या बात कर रहे हो? देखो खेला है आपके साथ। ओह सही है ब्रो। यूट्यूब पे वीडियो देखते हो पबजी मोबाइल के? हाँ भाई क्रॉन्टन के देखता हूँ। किसके देखते हो? डायनो भाई के देखता हूँ, क्रॉन्टन के देखता हूँ, सही खेलते वो लोग। अच्छा। ओके गाड़ी आ रही है ब्रो, गाड़ी आ रही है, आ जाओ एकदम छुपे रहो ठीक है, आना मत आना पीछे छुपो। उनको दिखना नहीं है, उनको दिखना नहीं है। मारो। Super chat received. बचे क्या? मर गए सारे? नहीं बचे। ये ड्रॉप वाले बंदे हैं, ये कंफर्म ड्रॉप वाले बंदे ठीक है। नहीं खेल रहा Super भाई, chat received. और है क्या? गया ये हुई ना बात, ऐसे खेलो भाई, तुम तो भाई प्रो हो यार। गया। अरे यार मैं भाई आ तो रहा कह हूँ। रहा था गया। उनके पास है ओम, मैंने ओम की आवाज सुनी है। चलो ओ ऊपर आ जा। आया ऊपर स्नाइपर है। उसे मारा मैंने एक बॉडी शॉट। कंट्रोल्स में रहने वाले, मेरा कीबोर्ड एक तो खराब हो गया साला। मशरूम हाउस में ही है ना वो? यप। सिंगल है शायद, नहीं रहा हो। आई थिंक सोलो है वो भी। हाँ निकला। मारा, एक बॉडी शॉट मारा उसको। हाँ गया अंदर वापस। हाँ वो देखो ओ मेरे स्कोप के सामने तुम्हारा गिरी सुट आ गया पता है, फिर भी मैंने जस्ट एक छोटा सा एम करके मार दिया उसको, हेडशॉट ही लगा। बढ़िया शॉट भाई, स्नाइपर हो भाई तुम, प्रो हो यार। सही नाम है तुम्हारा, स्नाइपर का बाप। दो बंदे सामने अपने। पड़ी। हाँ दो बंदे इधर ही है सामने, ब्लू बिल्डिंग के आसपास है कहीं तभी। वो देखो ऊपर कोने से एकदम। ठीक है मैं देख रहा हूँ।
अरे रिवाइव करना है यार थोड़ा। भाई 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 कोई नहीं, मेरा हेलमेट टूट आ चुका, रहा हूँ। मेरा हेलमेट पहले ही टूट चुका था ना, वो अलग अलग खिड़की से पीक करता है। मेरा हेलमेट भी उन्होंने हाथ पेनिट्रेट कर दिया है। कोई नहीं, एक बंदा ऊपर है, एक बंदा हाँ नीचे एक बंदा नीचे, मैंने नीचे वाले को देखा, ऊपर वाले को नहीं देखा था। कोई नहीं, ये गेम निकालते हैं ये लो भाई अपन। मेडगेट चाहिए। नहीं है मेरे पास, आप यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं है। ये गेम निकालते हैं अपन, डोंट वरी। भाई भाई अच्छा मार, चलो आज तो भाई चिकन डिनर होगा अपना। धीरे से चलते